अरे अब बैठी को सीधा कर। का बेचने तू सट्टा लिख लाओ। हाँ लिखी ना। हमारे भैंसे भी आ रहा है, पढ़ाइया लिखा सट्टा लिखवाओ क्या? चार पाँच गो। गाय का और मैं लेवा तकिया मर्द का लिखा होता इनारा ना ये मर्द तो टेंट वाला कैसे हो कि तू लिखने बता दे कि तो तो ये मर्द इतना हम तो देख के नहीं परवाह ना भटके रहिए जाएगी।